किसान के पास एक मुर्गी थी जो रोज एक ही अंडा देती थी। किसान चाहता था कि मुर्गी ज्यादा अंडे दे। वो उसे एक खास दवा का इंजेक्शन लगाता है और मुर्गी अब बहुत सारे अंडे देने लगती है। वो उड़कर आसमान में चली जाती है, बादलों पर बैठकर अंडे देने लगती है। पूरा गांव अंडों से भर जाता है। शहर में अंडों की बरसात होने लगती है। लोग घबरा जाते हैं। तभी बचाव दल आता है और मुर्गी को पकड़ लेते हैं। डॉक्टर उसका इलाज करते हैं। मुर्गी ठीक हो जाती है, फिर धीरे धीरे रोने लगती है।